أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسوله الكريم نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم خاتم الأنبياء والمرسلين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي میرے انتہائی عزیز اور محترم قرآن سے محبت کرنے والے احباب السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آپ سب کو آج کی اس کلاس میں جو ہم نے صفحہ نمبر 4 شروع کیا ہوا ہے اور اس کا آج کا اشارہ بھی اشارہ نمبر 4 ہے اس کو ہم انشاءاللہ کریں گے اس میں آپ سب کو خوش آمدید اور انتہائی مبارکباد کہ ہم اللہ کے کلام کو سیکھتے ہوئے آگے بڑھ رہے ہیں اور مجھے امید ہے کہ آپ اپنی ویڈیوز پر بھی نظر رکھتے ہیں دہرائی بھی کرتے رہتے ہیں اور جو جنرل مضامین ہیں ہمارے اس کورس کے اس کے اوپر بھی نظر رکھتے ہیں تو آج انشاءاللہ آگے بڑھتے ہوئے ہم ابھی چوتھے صفحے کے اشاروں پر آئیں گے لیکن ایک دفعہ ضرور آپ میں سے جو ہمارے پہلے 3 صفحات کے اشارے ہیں وہ آپ میں سے کوئی دہرائے گا اور پھر ہم انشاءاللہ سسٹر ولیا آج دہرانا چاہ رہی ہیں جی بہن شروع کیجیے پہلے پیج کے اللہ کی تعریف ہدایت کی دعا متقیوں کے لیے ہدایت اور متقیوں کی صفات سیکنڈ پیج کے کافرین کو ہدایت نہیں منافقین کو ہدایت نہیں فسادی اور بے وقوف دو رخے پہلی مثال آگ کی دوسری بارش کی قرآن کی دعوت قرآن کا چیلنج جی الحمدللہ اور وعید و بشارت ماشاءاللہ کی مثال اور گمراہ کون تک ہم نے کیا کیا بات ہے دیکھیں انہوں نے چوتھے صفحے کے اشارے بھی خود بخود ہی بتا دیے یہ تو بڑی مزے کی بات ہے تو البتہ ایک چھوٹی سی بات میں آپ کو کہتا چلوں ان کو ایک طرح سے رٹنے سے زیادہ ضرورت اس بات کی ہے کہ آپ کو یہ الفاظ اصل میں جب آپ ترجمہ کر رہے ہوں تو ابھی شروع ہے بعض کا کچھ آیات کا معنی جب آپ کو سمجھ نہ آ پا رہا ہو تو کانٹیکس کو پکڑنے کے لیے جنرلی مضامون جب جنرل ایک مضمون کا پتہ چل جائے گا تو آپ پورے مضمون کے اوپر بات کر سکیں گے اس کا ترجمہ کرنے میں آسانی ہوگی تو یوں یہ ایسے ہی ہے کہ اگر میں ابھی آپ سب کے سامنے بولوں دسمبر 1971 تو آپ کے ذہن میں ایک پوری تصویر آ جائے گی اور آپ کہیں گے جی اچھا سیپریشن آف پاکستان وار آف 1971 اور پھر یعنی ان اے وے آپ کو اس ایک ٹریگر سے پورا واقعہ ذہن میں آ گیا تو یہاں بھی دے شوڈ ورک ایز ٹریگرز فار یو جس سے آپ کو پورے کا پورا مضمون جو ہے ذہن میں لانے میں آسانی ہے جو چوتھے صفحے کے اشارے جو ہماری بہن نے پہلے ہی بولے ہیں تو آئیے سسٹر عذرا سے بھی ریکویسٹ کرتے ہیں کہ وہ ان اشاروں کو ایک دفعہ ہمارے لیے دہرا دیں اور پھر ہم انشاءاللہ وعید و بشارت مچھر کی مثال گمراہ کون کفر کیسے ٹھیک ہے جی تو چوتھا صفحہ چونکہ ابھی چل رہا ہے تو 3 دفعہ ہم دہرائیں گے برادر نیاز کروائیے وعید و بشارت وعید و بشارت مچھر کی مثال گمراہ کون کفر کیسے کفر کیسے ہماری کوئی بہن ابھی کروا رہی تھی کروا دیں چلیں سسٹر فائزہ کروا دیں وعید و بشارت مچھر کی مثال گمراہ کون کفر کیسے بالکل ٹھیک ہے سسٹر امبرین بھی کروا دیں وعید و بشارت مچھر کی مثال گمراہ کون کفر کیسے گمراہ کون اور کفر کیسے تو کل ہم نے چکے فاسقین اور خاسرین خاسرون کی بات کر چکے ہیں تو وعید مچھر گمراہ اور کفر یہ والے اشاروں کو انشاءاللہ ان میں سے چوتھا اشارہ آج ہم کریں گے ہاں بالکل
चौथा इशारा जो है इंशाल्लाह उसे हम आज पढ़ेंगे कि कुफ्र कैसे, असल में बात ही यहाँ से शुरू हो रही है, कई फतक फिर बिल्लाकुम बात। तो आपको पता ही है काफरा यकफुरु और उसी से आगे तकफुरु तकफुरूना कि तुम सब कैसे कुफर करते हो, इनकार करते हो, तो यहां से बात शुरू हो रही है। तो इसी से इसलिए इस इशारे का नाम भी कुफर कैसे, ठीक है। पिछली आयात में आप देख चुके हैं जो बातें हो रही थी कि अभी हमने कहा ये वईद व बिशारत हुई पहले अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कहा फाइलम तफअलू वलन तफअलू फत्तकुन नारुल्लती, फिर कहा गया वबशिरुल लजीना कि उन लोगों को जो ईमान लाए हैं उनके लिए बिशारत हो, खुशखबरी हो। फिर आगे चलते हुए कहा गया आन यद्रिब मसलम मैं बाउदतन, मच्छर की मिसाल दी गई। कल आपने पढ़ा अल्लज़ीना यनकुदूना अहदल्लाहि मिन बादी कि वो जो अल्लाह के अहद को तोड़ने वाले हैं वो कौन लोग हैं, हुमुल खासिरून, वही खसारा पाने वाले गुमराह लोग हैं, ठीक है जी। तो आज हम इंशाल्लाह चौथा इशारा जो है वो शुरू करेंगे। तो चौथे इशारे के असबाब में से पहला तो ये है कि अल्लाह ताला के साथ कुफ्र नहीं कर सकती, क्योंकि जिसके हाथ में हर चीज की डोर हो, जिसके हाथों में हमारी सांसें और हमारा जीना और मरना और हमारा दोबारा जी उठना, उसी के हाथ में, तो उससे कुफ्र कैसे कर सकते हैं, उसका इनकार कैसे किया जा सकता है। एक आम दुनियावी कोई मालिक हो तो वो आपको की जान नहीं छोड़ेगा, तो जिसके हाथ में हर चीज है और जो हर चीज का अहाता किए हुए है, हमें अल्लाह ही की तरफ लौट कर जाना है, सुम्मा इलैहि ही तुर जाऊं, उसी की तरफ लौट कर जाना है। तो जब असबाब देखे ना ऊपर रिलेट करें कि अच्छा ये कहाँ बात हो रही है, फिर आरामदेह जिंदगी गुजारने के लिए जरूरत की तमाम चीजें अल्लाह रब्बुल इज्जत ने दी, तो उसका इजहार किया जा रहा है कि उसने खलक लकुम मा फिल अर्द जमीया, जो कुछ भी जमीन में सब का सब उसी ने तो पैदा किया था तुम्हारे लिए, और सिर्फ वो अल्लाह इन कामों पर नहीं है कि उसने पैदा कर दिया, तो वो फिर उसके बाद प्यार बैठा हुआ है और वो हर चीज को बहुत अच्छा जानता है, वाहुआ बिकुल्ली शैन अलीम। तो ये हमारे आज के इंशाल्लाह इसबाक हैं। अब आप इस आयत के मजामीन के ऊपर और अरबिक कंस्ट्रक्शन के ऊपर गौर करेंगे, तलावत आप सुनेंगे और फिर इंशाल्लाह आप मुझे बताएंगे कुछ चीजें और फिर हम मिलकर इसको आगे पढ़ेंगे जी। اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم صدق الله العظيم الحمد لله। तो आपने तिलावत समाप्त फरमाई और यकीनन आप अल्फाज की हैयत के ऊपर भी गौर कर रहे हैं, आपसे देख रहे हैं। तो बताइए सबसे पहले कि कैफा, कैफा का माना आपने पढ़ा है पहले, कैसे क्यों कर, ठीक है बिल्कुल सही है, अच्छा जी ठीक हो गया। तकफुरूना तो आप सबको पता है कौन से फेल से आ रही है, फेल मजारे जमा, फेल मजारे जमा, मजारे जमा है, और कौन से वाला मुतकल्लम वाला है ना, ये मुतकल्लम यानी आपके सामने हाजिर है उससे बात कर, नहीं हाजिर जमा,
متکلم تو خود کو کہتے ہیں نا شاید حاضر جمع ہے سر سیکنڈ پرسن پلورل ہاں پرسن انگلش میں آسان ہے جی اردو میں بڑا کنفیوژن ہو جاتی ہے ہمیں بہرحال بری بات ہے ٹھیک ہو گیا کیف تکفرون باللہ بھی بڑا آسان ہے آپ ٹکڑے کر سکتے ہیں وکنتم تم کس ٹیبل سے آئے کانا اور تم سب تھے فٹا فٹ ماضی والے سارے سیکھے کانا کانو کانا کانتا کنا ہاں اب یہ دیکھیں ابھی اٹک رہا ہے سب کا تو اب یہ نہیں ہونا چاہیے نا اتنی دفعہ تو پوچھا ہے کانا کانو کنتا کنتو کنتم کنتم یا کنتم کنا ٹھیک ہے جی تو امواتا کا لفظ تو آپ کو پتہ ہی ہوگا کہ یہ کیا ہے اسم ہے اور جمع اسم ہے بالکل ٹھیک ہو گیا فاحیاکم فاحیاکم ٹکڑے کر سکتے ہیں تین ٹکڑے بالکل ٹھیک ہے اور جیسے آپ نے یہ ٹکڑے کیے ہوں گے آپ کو ایک تھوڑا سا اس کا معنی جو ہے اور ثم بہت دفعہ پڑھا ہم نے ثم اور یمیتکم یمیتکم تو یمیتکم تمہیں زندہ کرتا تم سیکنڈ پرسن سنگولر ثم یحییکم ثم الیہ الیہ کا کیا مطلب ہے زمائر کے ساتھ کی طرف ترجعون تم لوٹنے والے تم لوٹنے والے لوٹ کر جاؤ گے یا جاتے اور یہ میرا حل چل گیا مجھول راجا بالکل صحیح ویری گڈ یہ ہماری بہن سے بتا رہی ہے تو هو الذی خلق لکم یہاں تک سارا آتا ہے آپ کو ما فی الارض یہ جو یہ جتنے میں نے ابھی بولے ہیں اس میں سے کوئی ایسا ہے جو آپ کو نہیں آتا هو الذی خلق لکم ما فی الارض جمیعہ جمیعہ تو چلیں اردو کے ساتھ لیکن یہ پہلے الفاظ آئے ہیں کوئی ایسا ہے ہم میں سے جس کو اس کا معنی نہیں آتا اور پلیز شرمانا نہیں کبھی آپ کو نہیں آتا تو آپ ریز ہینڈ کریں چیٹ باکس میں لکھ دیں کیونکہ یہ اب یہاں تک ایکسپیکٹڈ ہے آپ پورے پورا معنی خود سے آتا ہے کہ ہوا وہ ہے الذی وہی ہے خلق کا اس نے پیدا کیا لکم تم سب کے لیے معافی جو کچھ بھی ہے فی الارض زمین کے اندر جمیع سارے کا سارا تو یہ یہ اب مجھے بتائیں جب آپ اس طرح کی آیات کو دیکھتے ہیں یا قرآن میں آیات کو دیکھتے ہیں کیا فیلنگ ہوتی ہے یو ڈونٹ خوشی ہوتی ہے اللہ بہت ہاں الحمد للہ کہنا چاہیے کہ اب پورا پورا دیکھیں پورے پورے آیات کا اتنا پورے پورے ٹکڑے جو ہیں ہمیں اس کا معنی آ رہا ہے اور ہمیں تو اس سے بڑھ کر بھی پتا ہے کہ اچھا ان کی کیسے بنی ہے تو اپنے آپ کو ذرا موٹیویٹ بھی کیا کریں نا اللہ کا شکر ادا کریں کہ اللہ کا شکر اور سیلف موٹیویشن کہ نہیں الحمدللہ فرق پڑا ہے تو جس جس میڈیسن سے فرق پڑے وہ لیتے رہنی چاہیے تو اب انشاءاللہ ہم یہ مسلسل سیکھتے جائیں گے تو ثم استوى الى السماء سماء کا لفظ بھی آپ نے پڑھا ہوا ہے نا کیا معنی ہے اور آگے لفظ ہے فسواہن اس کے ٹکڑے کریں گے آپ مونس کی ضمیر ہے کیونکہ اس میں سے آپ نے ہم کر سکتے ہیں فا الگ ہو جائے گا ایک ٹکڑا اور سب اس میں ایک ٹکڑا ہے اور مونس کا ایک ہے یہ مونس کی ضمیر تو تین ٹکڑے ہو جائیں گے ٹھیک ہے فسواہن اور سبع سماوات یہ سماوات کا لفظ کہاں سے آیا ہے سما سے سات آسمان کی جمع ہے اور یہ جو آگے والا آیا نا یہ بھی آپ سب کے سب اس کا ترجمہ کر سکتے ہیں واہ ہوا اور وہی ہر چیز پر جاننے والا جاننے والا ہے
और बिकुल्ली सब की सब चीजों का शई भी आपने पढ़ा हुआ है, तो अल्हम्दुलिल्लाह आज तो इस आयत में से एक बड़ा हिस्सा आपको पहले से ही आता है, तो कुरान अल्लाह के फजल से अल्लाह ने हमारे लिए बहुत आसान कर दिया है। आइए अब आगे बढ़ते जाएंगे, पढ़ते जाएंगे जी। सर ये जो पिछले स्लाइड में जो एरो के निशान और टू थ्री फोर ये लिखा हुआ, इसका क्या इंडिकेशन है ये? सिस्टर ये वो नए अल्फाज जो बचते हैं ना हमारे लिए, जो नए आते हैं, तो ये वो होते हैं, ठीक है, कि इस लाइन में कितने नए हैं, इसमें कितने नए हैं, कितने इसमें कितने हैं, ठीक है। सर जो आपने स्लाइड्स भेजी थी ना कल वाले लेक्चर में, इसमें सारे हिडन किए हुए हैं आपने वो सारे वर्ड्स, तो हम उसी से देख के प्रैक्टिस करते हैं, तो वो उसमें सब हिडन है वो वर्ड जो है ना कल की स्लाइड। अच्छा, मैं देखता हूँ, मैं देख लूंगा जी। आइए जी, सो अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। कैफ तकफुरून बिल्लाहि, कैफा कैसे किस तरह, तकफुरूना तुम सब के सब इनकार करते हो, कुफ्र करते हो, बिल्लाही अल्लाह के साथ, कैफा तकफुरूना बिल्लाही आसान है, वकुन्तुम और तुम सब थे, काना वो था, कानू वो सब थे, कुंता तुम थे, कुंतु मैं था, कुंतुम तुम सब के सब थे, ठीक है। तो यहाँ पे वकुन तुम जो है ना, और तुम सब थे भी ठीक है, लेकिन उर्दू एक्सप्रेशन के हिसाब से उसका तर्जुमा जो है, तो यहाँ ये नोट कीजिए, अब एक चीज नोट कीजिए, वाह का और बिल्कुल ठीक आपको आता है, अलबत्ता जुबान अंदाज आपने सूट जो होता है उसको भी देखना होता है। माइक ऑफ करें प्लीज, आवाज नहीं आ रही सर, डिस्टर्बेंस हो रही है, अगर माइक्स बंद कर दे सर। हाँ जी बहुत हो रही है, एक मिनट में करता हूँ जी, जस्ट अ मिनट। कर दिए आपके माइक्स चले। वकुन तुम, हालांकि तुम थे, अमवात, तो अमवात जो होता है बड़े मजे के लफ्ज, और भी माना है, बहरहाल आई डोंट वांट टू कंफ्यूज यू, यहाँ पे माना क्या आया, एक तो होता है ना मौत से मर जाना, तो बेजान के लिए भी अमवात का लफ्ज जो है ये इस्तेमाल होता है, और माता जो असल में इसका फेल भी है उसमें, उससे भी बहुत से माना मुराद है, उनमें से एक वो मरा और एक ये भी होता है वो बेजान हुआ, तो हालांकि तुम थे बेजान, फअहयाकुम, तो क्या किया अल्लाह ने, फअहयाकुम, फा का मतलब आपको पता है, फिर दोबारा से क्या किया उसने, अहया, उसने जिंदा किया, तो आप कहते हैं ना अहयाए अलूम, या बल्कि किताब का नाम भी है ना अहयाए अलूम, और क्या एक लफ्ज बड़ा आम इस्तेमाल होता है ना अहया का उर्दू में, तो किसी चीज को जिंदगी बख्शना, दीन का अहया करना, हाँ अहयाए दीन या अहयाए आम वो कहते हैं ना जी, तो फिर उसने जिंदा किया, कुम तुम्हें, तुम सबको, कुम, तो ये वाला आपको बुनियादी टेबल सबको आता है, बताएं जरा एक दफा ये वाला टेबल क्या है, ये जहाँ से कुम आया, जमायर का टेबल क्या है, का यी कुम ना, हाँ वेरी गुड, का यी कुम ना, और यहाँ भी है हु हुम, का यी कुम ना, तो जो जुड़कर जमायर आते हैं ये उनमें से, तो अगर कभी कोई चीज भूल जाए तो इस तरह से दोहरा लिया करें। सुम्मा फिर यूमीतुकुम, वो मौत देगा, यूमीतु उसकी कंस्ट्रक्शन से आपको अंदाजा हो रहा होगा ना, यूमीतु वो मौत देगा, तुम तुम्हें तुम सबको, तो सबसे पहले बेजान थे, फिर उसने जिंदा किया, फिर वो मौत देगा तुम्हें, सुम्मा युहयीकुम, सुम्मा युहयी, वो दोबारा जिंदा करेगा, तो सुम्मा युहयीकुम, फिर वो युहयीकुम दोबारा जिंदा करेगा तुम सबको, तो तुम्हें सबको दोबारा जिंदा करेगा, तो अब यहां पर देख लें, कैफ तकफुरूना, कैसे तुम इनकार करते हो अल्लाह का, हालांकि तुम तो बेजान थे, उसने तुम्हें जिंदा किया, अहयाकुम सुम्मा युमीतुकुम, फिर वो तुम्हें मारेगा, सुम्मा युहयीकुम, फिर वो तुम्हें दोबारा जिंदगी बख्शेगा, जिंदा करेगा, और फिर क्या होगा,
सुम्मा उस सब के बावजूद उसकी पकड़ से नहीं निकल जाओगे। सुम्मा अच्छा यहाँ पे सुम्मा युमीतुकुम सुम्मा युहयीकुम याद रखने के लिए मारता है और जिंदा करता है। तो सुम्मा फिर इलैही उसी की तरफ तुरजाऊन तुम सब लुटा दिए जाओगे। तो राजीऊन आपने किया हुआ है उम्यून फाहुम ला यरजीऊन, ये मिसालें आप पहले पढ़ चुके हैं पीछे आ चुकी हैं। तो आप कहते हैं ना इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, कितनी जबरदस्त चीज है ना, इन्ना लिल्लाहि कि हम अल्लाह ही के लिए हैं बेशक और उसी की तरफ हम पलट कर लौट कर जाने वाले हैं। तो सुम्मा इलैहि तुरजाऊन फिर उसी की तरफ तुम लुटाए जाओगे लुटा दिए जाओगे। सुम्मा इलैहि तुरजाऊन। तो अब यहाँ पर इन आयात के अंदर पैगाम क्या है कि हम तो खाक थे बेजान है ना, अल्लाह ने क्या किया जिंदगी बख्शी। तो अरबी जुबान में हर चीज को जैसे मैं पहले कह रहा था मैयत कहते हैं जिसमें जान ना हो, तो वो मैयत वही होती ना जान निकल गई तो बेजान हो गई। तो इसलिए ये जो बेजान चीजें होती है ना पत्थर वगैरह उसको भी मैयत कहा जाता। तो फिर अल्लाह जानता है कि हम कब और कैसे मरेंगे, कोई नहीं बता सकता। सुम्मा युमीतुकुम वही मौत देगा। तो और मौत का याद करना इंसान को गरूर से शर से फसाद से बुराई से इन सब चीज़ों से महफूज रखता है। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारका फरमाते हैं लज्जतों को काटने वाली मौत को ज्यादा से ज्यादा याद करते रहो। और ये लालच से हसद से कि आखिर तो चले ही जाना है इस दुनिया से, तो ये मुख्तसर सी है। तो इसलिए कब्रिस्तान जाने के बारे में भी कहा जाता है कि ताकि इंसान वहां जाकर मौत को याद करे। सो सुम्मा युमीतुकुम सुम्मा युहयीकुम सुम्मा युमीतुकुम फिर वो तुम्हें मौत देगा, सुम्मा युहयीकुम फिर वो तुम्हें दोबारा जिंदा करेगा। तो कोई पॉसिबिलिटी नहीं है कि हम अल्लाह का इनकार कर सकें कि वो बेजान से जान डालने वाला वो फिर जान निकालने वाला वो और उसके बाद उसी की तरफ लौट कर जाना है, तो इनकार की जरूरत कैसे हो, हमें अल्लाह के पास लौटना है। इसलिए लापरवाही नहीं हो सकती। तो एक नजर मार लीजिए जी कैफ तकफुरूना बताइए ए बी सी डी ए और बी बी और सी। अच्छा फाहियाकुम सी अख्याकुम अख्या उसने तुम सबको जिंदा किया। तो तुरजाऊन ये आपको पता है कि तुम सबको लटाया जाएगा। अल्लाह जानता है कि तो अल्लाह तो जानते ही है सारी चीजें ठीक हो गया कब मरेंगे ऑल हर चीज जानता है ना अल्लाह। तो अल्लाह के साथ हम कुफ्र नहीं कर सकते क्योंकि हमारी तकदीर मौत जिंदगी हर चीज सब कुछ अल्लाह के हाथ में। तो इस फलसफे पे गौर करना चाहिए ना कि हर चीज मेरा आपका उठना बैठना सांसों का चलना गुफ्तगू करना, तो क्यों ना फिर इंसान वो काम ही करे जो अल्लाह के यहाँ पसंदीदा हो और कबूलियत के मुकाम को पहुंचे। और अगला है जी हुवल्लज़ी खलकलकुम मा फिल अर्दि जमीअन सुम्मा स्तवा इला अस्समाई फसव्वाहुन्ना सब्अ समावात वहुवा बिकुल्ली शैइन अलीम। पहला टुकड़ा सारा आप सबको आता है, आपने तर्जुमा कर चुके हैं। जमीअन सब का सब, जमा होता है ना जमा करके जमीअन सब कुछ सब का सब। सुम्मा स्तवा फिर वो क्या किया उसने अल्लाह ने सुम्मा स्तवा फिर वो मतवज्जा हुआ उसने इस्तवा फरमाया
جس بھی معنی میں آپ اس کو متوجہ ہونا, استوا فرمانا, اس طرف جانا, اس طرف رجوع کر دیکھنا. ثم استوا الى السماء, آسمان کی طرف. تو الہ کا معنی تو آپ کو پتہ ہی ہے, سماء آسمان کی طرف. تو پھر جب اللہ رب العزت نے هو الذی خلق لکم ما فی الارض, زمین کی ہر چیز پیدا فرما لی, تو ثم استوا پھر آسمان کی طرف توجہ کی, اور وہاں کیا کیا. تو یہاں سے یہ مضمون کو یاد رکھنے کے لیے آپ کو یوں کہہ رہا ہوں کہ هو الذی, وہ تو وہی ہے جس نے سب کچھ زمین میں پیدا کیا. ثم استوا پھر آسمان کی طرف توجہ کی. فسوہن پس سواہن, سوار دیا, برابر کر دیا, اچھا کر دیا, بنا دیا. ہن ہن یہ مونس کی جمع کے طور پر یہاں پر آ رہا ہے. تو اس نے انہیں بنا دیا, سوار دیا, برابر کر دیا. فسوہن سبع سماوات, سات آسمان. سبع سماوات, سماوات آپ نے بھی بتایا یہ کہ سما کی جمع ہے. سبع عربی گنتی میں سے سات, سات آسمان. تو ثم استوى الى السماء, آسمان کی طرف اللہ نے رجوع کیا اور انہیں برابر کس طرح کیا, کیا بنایا, اس کے سات آسمان اللہ رب العزت نے بنا دیے. سبع سماوات, ٹھیک ہے جی. اور وہو بكل شيء عليم, تو فسوہن کے ٹکڑے دیکھ لیں تین, اور وہو بكل شيء عليم, اور وہ جاننے والا ہے ہر چیز کا. یہ تو آپ سب بتا ہی رہی تھی, بکلی بکلی, کل اردو والا چاہے کل کر لیں, کل کی کل چیزوں کو, ہر ایک چیز کو. شائع آپ کو پتہ ہی ہے چیز, علیم جاننے والا, ٹھیک ہے جی. وہو بكل شيء عليم, تو اللہ کا فضل ہے کہ اس نے پہلے زمین بنائی, پھر ضرورت کی ہر چیز ہمارے لیے اس نے پیدا کی. اور وہ دیکھے نا, میں اکثر کہتا ہوں کبھی غور کریں, یوں نہیں لگتا ہر چیز کائنات کی جیسے اللہ نے انسان کے ارد گرد گھما دی ہے, اس کے فائدے کے لیے, اس کی سہولت کے لیے, اس کی کیا کہنا چاہیے, تفریح تباہ کے لیے. ایسی خوبصورتی, پھولوں کے ایسے رنگ, کائنات کے ایسے منظر کہ انسان نہیں میں. تو ثم استوى الى السماء, پھر آسمان کی طرف توجہ کی, تو وہاں سات آسمان بنائے. تو ہر چیز اللہ رب العزت نے ایک خاص انداز سے پیدا کی, کوئی ان میں ایک خاص ربط رکھا, ان میں ایک خاص بیلنس رکھا, ہے نا. تو سیب اور سنترے ملی میٹر سائز کے ہوتے تو میں نے کھا بھی نہ سکتے. اور پھر میں روزانہ واک پر نکلتا ہوں, تو میں آج واک پر نکلا تو ہمارے یہاں ایک درخت ہے, تو وہ میں وہاں دیکھ رہا تھا, وہاں اس سائز کی بڑی سی وہ وہ لوکارڈ کی مانند لگتی ہیں, لیکن وہ ہم لوگ انسان نہیں کھا سکتے. میں سوچ رہا تھا کہ اللہ رب العزت نے یہ پیدا کیا ہوا ہے تو ہم نہیں کھا سکتے, تو ضرور اس کے کھانے والے کوئی اور ہوں گے. کہ انسان ہی نہ کھا جائے اس کو, تو یہاں مارگلا کی پہاڑیوں پہ اکثر وہ بندر اور ایسی مخلوقات آتی ہیں, تو غالباً ان کے لیے. تو ہر چیز کا ایسا زبردست انتظام کیا ہوا ہے, جس کو جس چیز سے روکنا تھا اس کا انتظام کر دیا, جو جس کو دینی تھی اس کا انتظام کر دیا, جس کو جس خوبصورت اور جس انداز میں پیش کرنا تھا وہ ایسے ہمیں دے دیا. تربوز کو بڑے سائز کا بنایا اور زمین پہ پیدا کیا, درخت پہ لگا دیتا اللہ تو پھر کیا کرتے ہم, پتہ لگتا وہ سر پر ہی گر رہا ہوتا. تو اس کی عنایتیں اور اس کی مہربانیاں. تو وسیع آسمان بنایا, پھر اس میں کروڑوں ستارے ہیں اور اس کے اوپر پھر اور آسمان ہیں, تو پورے سات کیے. ایک وہ جو ہمیں نظر آتا ہے آسمان دنیا, اور پھر اس کے اوپر اور اوپر اور اوپر. اور انسان اپنی پوری کوششوں کے باوجود, اور میں اکثر مثال دیتا ہوں آج کل کہ وہ آپ کی جو ٹیلیسکوپ کے باوجود جو ہے آگے اس کو کچھ سوائے ستاروں اور کائنات کے نظر نہیں آتا. تو غور کیجئے, ثم استوى الى السماء فسواهن سبع سماوات, سات آسمان. اللہ کی عظمت و حیبت کا احساس دلوائیے خود کو کہ کوئی چھوٹی سی چیز نہیں ہے, اللہ کوئی عام, اللہ رب العزت کی عظمت و حیبت کا احساس کرے. تو وہ غالباً ممتاز مفتی کہتے ہیں نا کہ ہم تو اللہ ایسے تعارف کروایا ہوا ہوتا ہے بچے کو, وہ سمجھتا ہے وہ کوئی بہت ہی خطرناک قسم کی, ڈرا ڈرا کے اس سے. تو وہو بکل شیء علیم, اور اللہ تعالیٰ تمام مخلوقات کی ہر حرکت اور ہر خیال سے واقف ہے.
वहुआ बिकुल्ली शहीन आली, हर चीज ना सिर्फ उनको पैदा करने पर कादिर बल्कि उनकी हरकत और उनके ख्याल से भी वाकिफ। तो परवरदिगार ऐसे ही होना चाहिए ना, लाइक सजदा। चलें जी एक नजर मारिए, सब वाहुन्ना जी अभी आपने पढ़ा ए बी सी डी बी बी, बिल्कुल ठीक है। अल्लाह ने पैदा किया हमारे लिए क्या चीजें, हमारी तमाम ऑल ऐसे अल्लाह की नेमतों का एहसास दिलवाने के लिए ना, कभी कभी मैं तो वैसे ऐसा करता हूँ तो मैं एक एक चीज काउंट करने शुरू, अनगिनत है लेकिन खुद को एहसास दिलवाने के लिए कि अच्छा अल्लाह ने मुझे ये दिया, तालीम दी, वालदैन दिए, बहन भाई दिए, दोस्त अच्छे दिए, अच्छा जिंदगी के मामलात दिए, अच्छी जगह रिहाइश दी, अच्छे शहर में रहना अच्छी। तो मैं कभी इसको काउंट करता होता हूँ कि अच्छा देखते हैं कहाँ जाकर, तो वो रुक ही नहीं सकता। तो आइए जी अब आपकी बारी है, तो आप सब मेरे साथ साथ खुद तर्जुमा करने की कोशिश करेंगे। कैफ तकफुरून बिल्लाही वकुंतुम अमवाता फअहयाकुम सुम्मा युमीतुकुम सुम्मा युहयीकुम सुम्मा इलैहि तुरजाऊन। आपको पता ना आपने खुद तर्जुमा करना होता है, अगर कहीं मसला हो तो फिर नीचे देखें सर। والذي خلق لكم ما في الارض جميعا ثم استوى الى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم। ठीक हो गया जी, और इसी तरह आप घर में भी इसको दोहराएंगे इंशाल्लाह। तो असबाक क्या मिले, अल्लाह के साथ कुफ्र नहीं हो सकता, हर चीज का वो मालिक है, उसकी तरफ लौट कर जाना। और इस जिंदगी के सारे मामलात उसने अता किया में, और हर चीज को वो जानने वाला है और हर चीज से बाखबर है, कोई चीज उससे ओझल नहीं है, उसके इल्म से बाहर नहीं। तो इससे जो आयात हैं जाहिर है हम कोशिश करते हैं कि उससे कोई ना कोई सबक जरूर लें। तो अल्लाह हमें अपने ईमान में ज्यादती की नीयत से तेरी मखलूकात में गौर करने की, कायनात के असरार और रमूज को जानने की कोशिश करें, किस लिए ईमान में इजाफा हो, और हमारे दिलों को अपनी अजमत से भर दे, और हमें ये तौफीक दे कि हम मौत को हमेशा याद रखें, खासतौर पर उस वक्त कि जब हम कोई ऐसा वैसा काम करने लगे ना तो मौत याद आ जाए तो इंसान बुराई से रुक जाता है। तो एक मुसलमान को वक्त निकालना चाहिए और कायनात के असरार पर गौर करना चाहिए। तो प्लान कीजिए कभी ये सोच कर भी घर से निकला करें। कभी हम आजकल काफी लोग तफरी के लिए निकलते हैं, तो आप कभी जाएं पहाड़ों की तरफ, जाएं आप समंदर की तरफ, जाएं आप सहराओं की तरफ जाएं, तो ये सोच कर जाइए कि अल्लाह ने कुरान में कहा है कि अफला यंजुरून, क्यों नहीं तुम देखते, क्यों गौर नहीं करते, अफलम यसीरू फिल अर्द, कि क्यों तुम जमीन पर, जब घूमना फिरना इस नियत से किया जाए कि आसमानों और जमीन के पैदा किए जाने पर गौर व फिक्र कर और देखें, और वहां से अल्लाह की अजमत और इलाहियत का अंदाजा भी करें, और कोई ऐसे मुकाम हो तारीख के तो वहां से इबरत भी हासिल करें। तो तफरी की तफरी और साथ ईमान में इजाफा। तो आइए जी आज के अस्मा व अफाल देख लेते हैं। और तो अमवाता का लफ्ज आया था, आप सबने कहा था ये इसमें है मैयत, मैयत जो है सिंगुलर, और अमवात, और हमारी बहन ने बोला भी था कि ये जमा का सीगा है, तो अमवाता व कुंतुम अमवाता, तुम सब थे बेजान, मरे हुए, बेजान यहाँ पे उस्माना में है।
अर्द और आराधी ये कल भी आपने किया था, आज भी है। समा और समावात ये भी आपको कुछ पता है अच्छा सा। शयुन और अशिया ये तो बहुत दफा पहले किसी वन में भी हम कर चुके। एक चीज और अशिया, ज्यादा चीजें उर्दू में आम इस्तेमाल है। आइए जी, तकफुरूना जो है कहाँ से बना? काफरा से। तो करवाइए, कौन कराएगा आप में से ये? सिस्टम्बर करवाइए। कफरा यकफुरु उकफुर काफिरुन मकफुरुन कुफुर। ठीक है, और आप इसका जरा मुदारे का पूरा टेबल करवाएंगे, इसका पूरे सारे सीगे? जी सर। यकफुरु यकफुरुना तकफुरु अकफुरु तकफुरुना नकफुरु या तकफुरु। हाँ माशाल्लाह, सिर्फ आपको कनेक्ट करवाने के लिए आप सबको। चलें सिस्टर अजरा कर। एक बच्ची मेरे पास आके ब्रेक में, मैम मेरी से ये भेज रहे हैं वैक्सीनेशन के लिए, तो मेरी माँ मत बना क्या, मेरे का क्लास टीचर कौन है? राजा आ मुझे भी कह राजा आ यरजू इरजी राजे डैश रुजू रुजू। तो राजा आ क्या सिस्टर? राजा उसने वो रुजू उसने रुजू किया उसने रुजू किया वो पलटा वो पलटा। इसीलिए देखें ना, इसका राजे तो है वो पलटने वाला, तो मरजू नहीं है वो खुद ही पलटा है। ठीक है, रुजू हाल बता, वो पलट पलटा और उसने रुजू। अगला करवाइए सिस्टर खाला का। जी अवलिया करवाए। खाला पर यखलुकु उखलुक खालिकुन मखलुकुन खालकुन उसने पैदा किया। बिल्कुल ठीक है। तो ये जो आयत के अंदर लिखा हुआ था ये कौन सा चीज है? माजी खालक का खालक माजी वाहिद मुजक्कर ने पैदा कुन तुम के लिए। ठीक है जी, तो कुन तुम का आप लोगों ने टेबल पहले ही करवा दिया था, तो फिर करवा दे कोई नाइन यकून कुन जी काइन काना यकून कुन काइन कौन डैश कौन कौन। बिल्कुल ठीक है जी, और ये किसके बाद काला है ना। अब देखें साथ ये का कोड वर्ड भी लिखा हुआ होता है, तो वैसे हमें पता है कि बुनियादी तौर पे तो हमने नासारा पर काला को किया था ना, ठीक है, और उसी की वजन पर है काना, तो काला की तरह काना। ठीक हो गया, चलें वो था। तो ये तो अब आसान ही है, अभी हम इसी की बात कर रहे हैं। पाना ठीक, लका का अभी आपने पढ़ा है मफूल मखलूक और समा की जमा समावात। आइए ब्रेक का टाइम हो गया, तो हम 30 सेकंड्स की ब्रेक करते हैं, फिर इंशाल्लाह أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم। ग्रामर की इस क्लास में इंशाल्लाह आपने इससे पहले फातहा के स्टाइल पर आने वाले वो सारे अफाल जो हम पहले पढ़ चुके थे वो करने की कोशिश की, फिर हमने नासरा के स्टाइल पर आने वाले अफाल पढ़े, फिर हमने दाराबा के स्टाइल पर आने वाले कल पढ़े, आज हम सामिया जो चौथा बाब है चौथा उसके स्टाइल उसके
औजान और स्टाइल पर आने वाले अफ़आल पढ़ेंगे, उसके साथ कमजोर हरूफ में से वहाबा और वादा के अंदाज और स्टाइल पर आने वाले अफ़आल भी आज इंशाल्लाह इस क्लास में पढ़ेंगे। ये याद रखिए कि इसमें आपकी दोहराई भी अच्छी हो जाएगी, और मेरा तो ये ख्याल है कि अब इसके बाद इंशाल्लाह आपको ये दावा होना चाहिए कि जी आप टेबल मुझे जबर जेर पेश बिल्कुल रवानी के साथ बेहतरीन मैं करवा सकता हूँ या करवा सकती हूँ। तो चले मौके का फायदा उठाते हैं, एक एक आप ये सेहतमंद वाला भी करवा दें। फातहा कोई करवाना चाहता है? सिस्टर तलत करवा दें जल्दी से। ठीक है, यफ्तहू ठीक है। नहीं ला तफ्तह ला तफ्तहू और फातिह मफ्तूहुन फातिहुन मफ्तूहुन और फतहुन फतहुन। अच्छा ये देखें, मैं अभी अताउल साहब को दावत दूंगा, लेकिन उससे पहले एक बात आप सबको ये बता दूं कि ये पूरा पूरा टेबल, ये चार जो है ना खास तौर पे, ये पूरा पूरा टेबल हमें बिल्कुल सही जो है ना वो रवानी से आने चाहिए, ये बेस है। बाद में जब आप शॉर्ट टेबल भी कर रहे हैं ना, जब कभी आपको दरमियान में कन्फ्यूजन होगी तो ये बेस टेबल आता होगा तो आप उन्हें फैला सकेंगे। ठीक है जी, अताउल हक नासर का पूरा करवाइए। नसरा यंसुरु उनसुर नासिर मंसूर नसरुन नसरा नसरु नसरता नसरतो नसरतुम नसरना यंसुरु यंसुरुना तंसुरु तंसुरुना अंसुरु ननसुरु उनसुर नासिर मंसूर उनसुर उनसुरु ला तंसुरु नासिर मंसूर मंसूर नसर। वेरी गुड जी। सिस्टर सबीन ज़ियादारबा दरबा दरबू दरबता दरबतु दरबतुम दरबना यद्रिबू यद्रिबूना तद्रिबू अद्रिबू तद्रिबूना नद्रिबू अमर दार दर्ब इद्रिब इद्रिब इद्रिबू ला तद्रिब ला तद्रिबू दारिबुन मद्रूबुन दर्बुन। वेरी गुड चलें जी, सामिया करवाइए सिस्टर तौलिया। जी सर। समीआ समीऊ समीअतु समीअत समीअतु समीअतुम समीअना यस्मऊ यस्मऊना तस्मऊ तस्मऊना। चलें ठीक है, तस्मऊ अस्मऊ तस्मऊना अस्मऊ नस्मऊ अमर इस्मा इस्माउ इसमें और फेले नहीं ला तस्मा ला तस्माउ इसमें फाइल सामिउन इसमें मफ़ूल मस्मूउन मस्तर समउन। वेरी गुड। ये देखे ना इस तरह से हम सब की ये अच्छा हो गया। वैसे मैंने आप सबसे एक दफा दोहराई भी करवाई है सबकी, और ये आपने साथ साथ लेके चलने हैं। ये बेस टेबल है, मैं बार बार आपको कह रहा हूँ इन के आगे अब जो जो आप बढ़ते जाएंगे ना, तो ये टेबल बेस तो यही है, तो फिर अगर ये कमजोर होंगे तो वो समझ लें वो कमजोरी आगे तक चलती जाएगी। अब आप कोर्स टू के अख्तितान की तरफ हैं तो इन पर तवज्जो दें। ठीक है, घर में जब वक्त मिले आपस में एक, अब तो आप कोर्स के अंदर जो है ना ग्रुप के अंदर, अगर आपको वैसे कोई पार्टनर नहीं मिल रहा तो जो आप जो व्हाट्सएप का ग्रुप है ना उसमें जो हमारी बहने हैं वो आपस में कर लें, और जो हमारे भाई हैं वो आपस में कर लें, और आप यहाँ से जानते हैं एक दूसरे को,
और आपस में पार्टनरशिप कर लें, किसी वक्त बैठ के डिस्कस कर लिया कि ये, फिर हमने आपके लिए एक सपोर्ट ग्रुप भी है, उसमें भी आप कर सकते हैं। तो फत ये हो गया जी। अब कमजोर अफाल सीखे थे हमने, वहाबा वहादा, कल आपसे मैंने इसके माना भी सबसे पूछ लिए थे। तो आइए अब आगे बढ़ते हुए इंशाल्लाह आज हम जो है सामिया के स्टाइल पर आने वाले अफाल को लेंगे, और मैं उसी तरह आपको अफाल बोलता जाऊंगा, फिर आपको दिखाए जाएंगे, पहले आप करेंगे। तो जरा नए लोग जो है ना, प्लीज, जिन्होंने काफी दफा प्रैक्टिस करवाई है, अभी टेबल भी करवाई है, उसके अलावा बाकियों को चांस देते हैं और ये देखते हैं कि क्या उनको ये सामिया के पैटर्न के ऊपर और अफाल ये करवा सकते हैं कि नहीं। तो चलें, सामिया तो आपके सामने है, अभी करवाया भी गया है। आलिमा कौन करवाएगा? फौजिया करवाएं। सिस्टर आपकी आवाज मुझे नहीं सही आ रही, वाले बना और ठीक है ओके चले। सिस्टर अजरा की गाले बनी यहाँ पे वो ड्रॉप हो गई। अजरा आप करवाइए। सामिया का? हाँ जी, आलिमा का। आलिमा, आलिमा यालमु इलिम, आलिम मालूम इलिम, लिम नहीं लम, इलम, ये जैसे इस्मा, ठीक है, वो इद्रिब में होता है दोनों जेर, यहाँ इस्मा की तरह इलम, ठीक है, इलम, फिर आलिम मालूम इल्मुन, वेरी गुड, बिल्कुल ठीक है। मिसेज नईम अख्तर, सामिया के वजन पर ही है, आमिला करवाइए। आमिला यामलुन इमल, आमिलुन मामूलुन अमलुन, उसने अमल किया। वेरी गुड, बिल्कुल ठीक है। हामिदा करवाइए जी। मैं करवाऊ? नहीं, नेक्स्ट जो भी है वो आप समझ जाया करें, नेक्स्ट वाले की बारी है जी। सर मैं करवाऊं? जी कराइए। हामिदा यहमदु अहमद, हामिदुन महमूदुन हमदुन। हम तो ये तो अल्हम्दुलिल्लाह आपने तारीफ की, उसने तारीफ की, ठीक है। ये साथ साथ माना अरबी के कॉन्टेक्स्ट से लिखे होते हैं, जरूर देख लिया करें, आई मीन एग्जांपल दी होती है, लेकिन मैं शायद इसलिए दोहराता कि अब आपको ये इनके माना वैसे ही आ गए हैं, तो अच्छी बात है, लेकिन फिर भी अच्छा है कि कॉन्टेक्स्ट में एक दफा से जरूर देख लिया करें कि जैसे ये देखे ना, ये चल रहा है सूरह बकरा की आयत कि इन्नी आलम माला तालमून, तो ये जो कॉन्वर्सेशन चल रही है, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया था इन्नी आलमून, मैं जानता हूँ, माला तालमून, जो कि तुम सब नहीं जानते हो। तो जब फरिश्तों ने कहा था ना अल्लाह को, ये इंशाल्लाह आगे वाले सबक में हमने ये पढ़ना भी है। तो आइए, अच्छा खासिरा कौन कराएगा जी? सिस्टर नुज़रत करवाइए। खासिरा यखसरु इखसर, खासिरुन मखसूरुन खुसरुन खुसरानुन, उसने नुकसान उठाया। इन्नल इंसान लफी खुसर, ये देखिए कितने अच्छा तरीके से उन्होंने साथ में मिसाल भी बताई और पूरा बताया ये खासिरा वाला। तो ये थोड़ी सी वन स्टेप अहेड अगर आप मेहनत कर लेंगे तो फिर इंशाल्लाह और बेहतर तरीके से चलेंगे, ठीक है जी। जी शाहिदा कौन करवाएगा? जरा नए लोगों को चांस देना, सिस्टर तलत करवा दें और फिर उसके बाद आई वॉन्ट टू सी टोटली न्यू नेम्स जी। शाहिदा यशहदु इशहद, शाहिद मशहूद, शहीद शहादा, शहादा शाहिद मशहूद शहादा, ठीक हो गया। चले जी, और इससे अगला है जी आहिदा, कौन करवाएगा? ये था शाहिदा का जी। सिस्टर वलिया तो हम जानते हैं ना पहले से, कुछ लोग तो बिल्कुल भी नहीं आते, चलें आप करवा दें, सिस्टर वलिया करवाएं। लेकिन आई वांट के आज प्लीज वो लोग भी आए ना जो नहीं हिस्सा लेते इसमें जी। शाहिदा
से आगे है आहिदा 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 यहदू एहद आहिदुन महमूदुन महूदुन मशहूदुन लिखा हुआ है महूदुन और उसने वादा किया और अहद अल्लाह कल आपने पढ़ा था ना तो वो ये इसी से बना हुआ है आहिदा अहद वादा करना तो आहिदा उसने वादा किया अहद वादा अच्छा जी ये भी हो गया अगला देखते हैं क्या है अगला है जी ठीक है ये हो गया हमारे सामिया के वजन के ऊपर और या मालून है चलें क्वेश्चन आंसर कर लेते हैं बताइए करेंगे सी डी वो सब करेंगे डी करेंगे ठीक है अब माशाल्लाह ये अच्छी बात है कि आप सब इस लेवल पे पहुंच गए फौरी कहते हैं नहीं ये दोनों है ठीक है तो मुदारे है इसलिए तुम सब गवाही देते हो यशदूना तुम सब यशदूना और उन सब ने नेक अमल किया हमने सामिया से किए तो आप ये देखिए पिछले चार दिनों से यानी असबात में जो हमने दोहराए हैं ये कुरान में सैकड़ों नहीं बल्कि हजारों बार बन जाएगा तो आज सामिया वाला जो है उस पर आपने सात अफाल पर मशक किया सात अफाल पर ये सात अफाल 1205 बार कुरान में आए इनमें से आपने आलिमा देखा होगा आलिमा 500 से ज्यादा बार आलिमा ही आया उसाना ठीक है तो ये जो सारे हैं सामिया उसने सुना आलिमा उसने जाना आमिला उसने अमल किया शाहिदा उसने गवाही दी आहिदा उसने वादा किया और कौन सा है बोले सात पूरे हुए कि नहीं खासिरा और हामिदा वेरी गुड तो ये यूं हमने सात किए जो 1205 बार कुरान में आए हैं इसी के टेबल्स में से और देख रहे हैं कि कितना सात किया हुआ है 130 सफाल बाकी 123 अफाल करेंगे तो बाकी के रिमेनिंग बनेंगे सिर्फ सात से हमने 1200 कुरान में आने वाले अफाल पढ़ लिए ठीक है आइए अब इसकी वहाबा का जो कमजोर वाला टेबल है उससे देखते हैं और वहाबा के कमजोर टेबल का आपको पता है वहाबा यहू हब वाहिब मोहूब और वहबुन ठीक है जी तो वो हमने कहा था ना रब्बाना ला तुज़िक़ुलूबना وحب لنا من لدنك رحمة انك انت الوهاب تو وهب لنا اس میں آتا ہے حب لنا تو اب اسی وہابہ اس نے عطا کیا اسے واقعا تو کروائیے کون کروائے گا واقعا وہ واقعہ ہوا تو یہ کمزور والے چونکہ آپ کے لیے نئے ہیں تو میں یہ آپ کو دکھا دیتا ہوں آپ دیکھ کر پریکٹس کر لیں عطا الحق کروائیے باقا یقاو واقی موقو بقو وقعا یقاو قا واقع موقو بقون ٹھیک ہو گیا تو وقعا یقاو ان کی ادائیگی آپ نے دیکھی کتنی اچھی تھی قا حب کی طرح تو واقع موقون بقو ٹھیک ہو گیا جی اور قرآن میں ہے نا اذا وقعت الواقع تو وحبا سے وقعا اچھا جی وحب لنا یہ تو آپ سب ترجمہ کر لیں گے بتائیں اور اب حب لنا بھائی کیا ہو گیا آپ کو غلط کرتے ہیں میرا خیال ہے شوق دینے کے لیے کہ یہ لیں اچھا تو قرآن میں تقریباً 55 الفاظ ایسے ہیں جو 650 بار آئے ہیں ٹھیک ہو گیا آئیے
वादा से देखते हैं वादा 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 याइदु इद वाइद मौद और वाद ठीक है जी। तो अब आपने इससे कौन सा करवाना है वादा से? अच्छा मैं बताता हूँ आपको यहाँ से वाजदा वाजदा करवाए कौन करवाएगा ब्रदर न्याज करवाए ब्रदर न्याज ने हाथ खड़ा किया हुआ कहीं शायद खड़ा करके भूल गए तो जी सिस्टर राबिया आप करवा दें वजदा यजीदु जिद वाजिद मौजूद वज वेरी गुड एक्सीलेंट। तो वाजदा का क्या हमने किया था वादा था उसने वादा किया वाजदा उसने आया पता किया ठीक है जी। और आपको अब कौन करवाएगा वसला ये कल ही किया शायद हमने कल किया ये परसों अली मजार करवाएंगे वसला आपकी आवाज नहीं आ रही जी कोई और करवाना चाहता है करवाइए वसला वसला यसील वसील वसील मौसूल वसल वसल ठीक हो गया। तो क्या कहा था हमने क्या होता है वसला वो मिला है ना हमने कल क्या पढ़ा था वसल और वो पहुंचा जुदा करना आता था वो दोनों पढ़े थे। अच्छा अच्छा सॉरी दिखाते भी रहे साथ साथ आपको प्रैक्टिस की वाजदा वसला और वालदा। तो ये अब आपका आ गया लम यलिद वलम यूलद पढ़ा था ना आपने यलिद तो ये भी इट्स टाइम टू बी हैप्पी कि अच्छा तब तो हमने ऐसे ही पढ़ा दिया था तर्जुमा हमें पता चल गया वालदा यलिदु यलिदु लिद वालिद मौलूद और विलादा। तो ये तो एक और खुशी की खबर है। अगला है जी वका ये कौन करवाएगा करवाइए वका चले सारी करवा दे वका यकी के वाकिन मुकीन वहा वेरी गुड वाकिन मुकीन विकाया। और इसके लिए भी बड़ी खुशी की खबर है जब आपको क्यूसी वन के आखिर में हमने कहा था कि वो नमाजों के बाद आने वाली दुआ है तो वो क्या है वाकीना अजाबन नार। तो उस वक्त की जो लफ्ज आया था ना की ना की वो ये की है की बचा और इसकी जमा कू की कू जैसे आप बाकियों की विस्में कर रहे हैं। तो ये था जी वादा से वाजदा वसला वालदा और वका और वाजदा से अस्मा की चाबियां ठीक है आप बता सकते हैं वाजिद मौजूद और वसला से फाल की चाबियां अभी आपने करवाई है वसला सिल ठीक है और वजह तुम ये बताएं ताकि पता चले आपको साथ माना का सही एहसास हो रहा है या नहीं और आप सबने पाया आप सबने पाया ठीक हो गया ले जी। तो सात अफाल पर ये भी 350 पर कुरान में आए हैं तो अल्हम्दुलिल्लाह। अब हम महादसतुल अरबिया के लिए कौन लोग आगे आना चाहते हैं जरा हाथ खड़ा कीजिए फिर दो दो लोग करवाइए। अंबर और वलिया करवाइए हल शहीद माइकल नाम शहीद तू हल शहीद तुम नाम शहीद ना هل تشهدوا؟ نعم أشهد. هل تشهدون؟ نعم نشهد. نعم نشهد. بالكل ٹھیک ہے جی. اور
बताइए हल समीउल कुरान नाम नाम समीउल कुरान बी बी और ठीक है हल अंतुम हामिदून ये हामिदा से लग बना ठीक है नाम नहनु हामिदून बिल्कुल हम हों है ना नाम नहनु हामिदून कौन हुआ हामिद बताएं तारीफ करने वाला इसकी करने वाला अल्लाह की खास तौर पे अल्लाह की हम तारीफ करने वाले हैं चलें करवाइए दो लोग करवाइए जी सिस्टर अज़रा और सिस्टर नाहिद हल वाअत्त नाम वाअत्तु हल वाअत्तु नाम वाअदना हल ताइदु नाम आइदु हल ताइदुना नाम नाइदु इद आइदु ये जो आइदु पे क्या इशारा किया सिस्टर नाहिद आपने किस तरफ इशारा किया अपनी तरफ सर अपनी तरफ वेरी गुड ठीक है मुदारे वाला अपनी तरफ आइदु जी इदु ना इदु इदु पर क्या इशारा किया सिस्टर जरा आपने करो इनके ऐसे फिंगर से नीचे को जैसे आप करो अमर का जमा का इशारा अमर का जमा वेरी गुड ठीक है हल याइदुल्लाह المؤمنین बताएं डी नाम याइद इसका माना कौन बताएगा हल याइदुल्लाह المؤمنین डी क्या अल्लाह ने वादा किया जी हां अल्लाह ताला वादा किया है मोमिनीन से अल याइदुल्लाह करता है क्या अल्लाह वादा करता है तमाम मोमिन हाँ क्या अल्लाह है ना उसने वादा किया तो फिर अल्लाह लग गया तो अल्लाह सब्जेक्ट बन गया मोमिनों से वादा करता है तो हम कह रहे हैं कि हाँ अल्लाह मोमिनों से वादा करता है बिल्कुल तो चलें जी करवाइए दो लोग नए लोग सिस्टर अमरीन और इनके साथ करवाएं सिस्टर राबिया हल वजत्ता नाम वजत्तु हल वजत्तुम नाम वजत्ना हल तजिदु नाम आजिदु हल तजिदु ना नाम नाजिदु जिद आजिदु जिदु नाजिदु नाजिदु बिल्कुल ठीक हो गया जी और क्या मतलब होता है ये किस फेल से बना हुआ है ये जो कर रहे थे हम सर दारा बाजादा बिल्कुल ठीक है तो आइए जी ये मजे का है इसकी अदायगी देखते हैं कौन से करता है जी दो लोग आए अभी पढ़ा ना आपने वसाला का तो उसकी कई ब्रदर सज्जाद आ गए हैं फाइनली टुवर्ड्स एंड आते हैं लेकिन आ जाते हैं ब्रदर सज्जाद के साथ ब्रदर अताउल हक करवाएं हल वसफ्ता हल वसफ्ता जी ब्रदर ताल हक करवाइए आप अनम्यूट कीजिए नाम वसलतु हल वसलतुम नाम वसलना हल तसिलु नाम असिलु हल तसिलुन नाम नसिलु नाम नसिलु बहुत खूब जी और क्या मतलब है इसका बोला आप मिले हाँ हमने पाया हाँ नहीं मिलना वो पाया हम वाला मिले, हम मिले वसल वाला मिलने वाले अल्हम्दुलिल्लाह तो इसके साथ ही आज की क्लास अपने अख्ताम को पहुंची आपके सामने यही वाले अफाल जिनकी आपने प्रैक्टिस की है उसके टेबल हैं अगर आप इनको लिख भी लेंगे आपने सुने आपने प्रैक्टिस की आपने इशारे किए यकीनन दिल से भी किया अगर आप इन्हें लिख भी लेंगे तो आपकी उंगलियां भी उसमें शामिल हो जाएंगी और आज आपने देखी कि इनसे बहुत से अफाल कुरान में आने वाले बनते हैं तो इंशाल्लाह हम सारे इसकी तैयारी कर लेंगे अल्लाह से दुआ करते हैं कि अल्लाह हमें कुरान पढ़ने समझने
غور کرنے عمل کرنے پھیلانے اور یاد کرنے کی توفیق دے آمین وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک سر میرے بھانجے کے لیے دعا کیجیے آج اس کا انتقال ہوگی